नमस्कार, मैं डॉक्टर सुखवीर सिंह, जॉन थेरेपी फाउंडर, न्यूरोथेरेपी एक्सपर्ट। आज मैं आपको बताऊंगा टिनिटस यानी कान का बजना, कानों में साए साए की आवाज़ आना, घुन घुन की आवाज़ आना, इसके क्या कारण हैं और इसको हम घर पर कैसे ठीक करें। सबसे पहले इसके क्या कारण हैं वो मैं आपको बताता हूँ। पहला कारण है, जहाँ पर आप काम करते हैं वहाँ पर शोर शराबा ज़्यादा होना। दूसरा, हेडफोन का ज़्यादा इस्तेमाल करना। आजकल आपने देखा होगा कि लोग, जो यंग जनरेशन है, वो हेडफोन लगाकर 1 घंटा 2 घंटे 3 घंटे तक वो म्यूजिक सुनते रहते हैं। तीसरा कारण है एंटीबायोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल होना। एंटीबायोटिक ज़्यादा इस्तेमाल करने से उनका साइड इफ़ेक्ट होता है। उनके साइड इफ़ेक्ट होने की वजह से टिनिटस की समस्या आ जाती है। बुजुर्गों में उम्र ज़्यादा होने की वजह से टिनिटस की समस्या आ जाती है। आजकल लोग ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं। बीपी हाई होने की वजह से भी प्रॉब्लम आ जाती है। ये हमें 16 बार प्रेस करना है। और कैसे प्रेस करना है देखिए आप।
यहाँ से यहाँ तक ये इसको हमें प्रेस करना है, रब करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। ऐसे ही हमें कान के बैक साइड में करना है, यहाँ से यहाँ तक पूरा का पूरा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। ऐसे ही हमें दूसरे कान पर करना है। अंगूठे से वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन 10 11 12 13 14 15 16। अब हमें कान के पीछे करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। 1 मिनट का गैप देने के बाद फिर हमें दोबारा कान पे दोबारा करना है। 2 बार करने के बाद हमें जो हमारे दो हाथ की उंगलियां हैं, दो ये, इनको ऐसे कान को ऐसे कर लेना है और इसको अब हमें रब करना है। ज़्यादा तेजी से या जोर से रब नहीं करना है, हल्का हल्का, लेकिन थोड़ा हल्का प्रेशर देना है। और ये कम से कम हमें 2 मिनट रब करना है। तो ये कैसे करना है आइए देखिए। और इसमें एक ध्यान और रखना है कि हमें जब भी ये रब करना है तो हमारी आइज क्लोज होनी चाहिए, बंद होनी चाहिए। इस तरह करना है। 2 मिनट करने के बाद हमारी जो हाथ की हथेली होती हैं, थोड़ा सा हाथ को ऐसे कीजिए, उसके बाद कान के ऊपर रखना है। कान के ऊपर रखने के बाद हमें उसको दोनों तरफ से प्रेस करना है, हल्का पुश करना है और इसको 10 सेकेंड होल्ड करना है। और ऐसे हमें 5 टाइम करना है। 5 टाइम करने के बाद इसमें और एक ध्यान रखने वाली बात है कि हमें आइज क्लोज ही रखनी है, मतलब आंखें बंद रखनी है, तो ही हमें करना है। अब देखिए कैसे करना है। और काउंट करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। 1 2 3 4
इसको या तो हम ऐसे प्रेस कर सकते हैं इसको, या क्लॉकवाइज हम इस तरह कर सकते हैं, या हम तेल लगा के इसको हल्का रब भी ऐसे कर सकते हैं। तो ये 2 से 3 मिनट हमें रब करना है या प्रेस करना है। उसके बाद जो ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है रेड वाला, यहाँ पे हमें इसको क्लॉकवाइज करना है, या हमें इसको ऑयल लगा के या पाउडर लगा के हमें इसे रब करना है। 2 से 3 मिनट इसको भी करना है। उसी प्रकार हमारा दूसरे हैंड में, हाथ में, जो हमारी जो 2 उंगलियां हैं, ये इनके बीच का जो ये नीचे चले जाएंगे, ये जो हिस्सा आता है ये खाली हिस्सा होता है हमारा। ये हम देखेंगे तो ये खाली हिस्सा होता है। इसको हम ऑयल या पाउडर लगा के ही रब करेंगे, या इसको दबाते हुए इस तरह लेके जाएंगे। इस तरह करना है हमें। ये 2 से 3 मिनट हमें करना है। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले कि जो हमारी जो ये अंगूठा है और ये फिंगर है, हम जैसे इसको बंद करेंगे तो ये जो हमारी लाइन आती है, जहाँ ये ख़त्म हो जाती है, इसके ठीक ऊपर जैसे कि निशान लग रहा है यहाँ पे हमें इसको प्रेस करना है। इसको हम प्रेस भी कर सकते हैं, या हमको तेल या ऑयल लगा के हम इसको रब भी कर सकते हैं। ये इस तरह हमें ये करना है। 2 से 3 मिनट हमें ये प्रेस करना है या रब करना है। उसके बाद जो ये हमारी हड्डियां हैं, जो हमारा जो रिस्ट की जो हड्डी है ये वाली, यहाँ पे इसको ऐसे हम रखेंगे, और ये जो हमारे बिल्कुल देखो ये पॉइंट जो हमने लगा रखे हैं इसमें, बिल्कुल इसके एंड में जो होता है, तो यहाँ पे हमें इसको प्रेस करना है या रब करना है। 2 से 3 मिनट ये करना है हमें, ये करना है। ये दिन में 2 बार करना है, सुबह और शाम। ये जो मैंने आपको थेरेपी या ट्रीटमेंट बताया है, इसको आप 10 से 15 दिन अप्लाई कीजिए, इसे प्रयोग करें, और 10 से 15 दिन में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। और अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है प्रॉपरली, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।